बहुत से लोग जमाई आने को सुस्ती, काहली या थकावट तस्वुर करते हैं, मगर परेशान मत हो, ऐसा कुछ नहीं, बल्कि जमाई दिमाग को सुकून बख्शती है। एक यूरोपीय यूनिवर्सिटी की रिसर्च के मुताबिक जब आप जमाई लेते हैं तो आपके मुंह, गले और गर्दन में खून की गर्दिश का दौरानिया बढ़ जाता है। जैसे ही बाद में लंबी सांस लेते हैं तो खून दिमाग से नीचे चला आता है। यूं आपका जहन भी कूल महसूस करने लगता है और सारी थकावट रफू चक्कर हो जाती है। इसलिए अगर आपको जमाई आती है तो उसकी वजह थकावट या सुस्ती नहीं, बल्कि ये कुदरत का वो निजाम है जो आपको ऑटो रिफ्रेश करता है।